अरे बाप रे बाप पापा, ये दोनों पागल लड़के बर्फ पर क्यों दौड़ रहे हैं? अगर कहीं ये गलती से बर्फ पर गिरेंगे तो इनकी हड्डी पसली टूट जाएगी। प्लीज पापा, इन्हें बर्फ पर दौड़ने से रोको। अरे नहीं रे चिंकी बेटा, यह दोनों बर्फ पर नहीं दौड़ रहे हैं, ये तो बर्फ से मछली निकालने आए हैं। यह लोग इस गड्ढे में अपना एक डब्बा छुपा दिए हैं, जिस डब्बे में बहुत सारी मछलियाँ निकलती हैं। अरे हाँ पापा, आप तो सही कह रहे हो, ये लोग तो ढेर सारी मछलियाँ पकड़ रहे हैं। प्लीज पापा, इन लोगों से मछलियाँ मांगो, क्योंकि हमें भी मछली खाना है। ठीक है चिंकी बेटा, यह लोग मछली तभी देंगे जब यह लोग हमारी वीडियो को लाइक ठीक करेंगे। है पापा, ये लोग बहुत अच्छे हैं। प्लीज दोस्तों, मेरे पापा को एक